दोस्तों, जब ये लोग यहाँ खड़े थे तभी अचानक यहाँ एसिड रेन होने लगती है, जिससे ये एसिड जहाँ जहाँ गिर रहा था वहाँ की चीजें धीरे धीरे पिघलने लग जाती है और कुछ एसिड इनके शरीर पर भी गिर जाता है। और जब टाइम पूरा होता है तो एसिड रेन रुक जाती है। फिर ये लोग एक बॉटल यहाँ रख देते हैं और जब दूसरी बार एसिड रेन होती है तो ये लोग इस बॉटल में एसिड भर लेते हैं, जिससे इस टेलीफोन बूथ के लगे ताले को पिघला देते हैं और कॉल करके हेल्प के लिए बुलाते हैं, पर कोई उन्हें हेल्प नहीं करता। फिर जब ये लड़की बाहर कुछ ढूंढ रही होती है तभी अचानक रेन शुरू होती है, जिससे इसके फ्रेंड्स इसे छाता दे देती है, लेकिन एसिड के कारण छाता भी पिघलने लगता है। फिर अचानक इस कार का दरवाजा खुल जाता है और एसिड से बचने के लिए ये लड़की इस कार में चली जाती है, लेकिन कार का गेट लॉक हो जाता है और जब इसकी दोस्त इसे कार से छुड़ाने आती है तो टाइम अप होने से एसिड रेन होने लगती है और इन दोनों की मौत हो जाती है।